Hey friends, good morning. This is your host and your friend Mahesh Gosavi. Welcome you to my channel Motor Max. First of all, let me thank all of you for such an overwhelming response on my first and second video. Let me tell you, in less than 10 days, I got almost 15,000 views and a great level of thumb impression. So that has really encouraged me to do another video, and let me invite you today for a very exciting journey we are going to cover today. So stay tuned and let's go. So friends, what's exciting? Today in this segment, we are going to cover three very important and critical parts. So first one, I got overwhelming response during my first two videos. As I said, I got more than 1 lakh thumb impression. I got 15,000 plus views. So they are viewers, they have genuine questions, and I'm glad that they have asked me these questions. So today we are going to resolve those questions. The second interesting part, you know, there's a great relationship between a car and a food. Let me explain you that. You know, the foodie person always looks for a great food joints, and for that reason, he or she travels. While the traveler, whenever he or she travels, he looks for a great joint, food joints to eat and have a wonderful food and journey. Or apne teesre segment mein hum dekhenge beautiful roads, the journey, the voyager will cover in this particular part. So let's start the journey. Come, let's go. So friends, starting with the first session, which is question and answer. So I got good responses, and let me start with question and answer. But before that, मेरी एक दरख्वास्त है आपसे कि कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए. आप व्यू कर रहे हो बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, प्लीज़. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. पहला क्वेश्चन पूछा है दीपक सिंह जी ने. वो लिखते हैं रीज़न फॉर पिकिंग अप डीजल X1 ओवर पेट्रोल X1. तो काफ़ी इंटरेस्टिंग सवाल है. मेरा सिंपल जवाब है, एक तो डीजल का पावर ज़्यादा है, 150 BHP में आता है कंपेयर्ड टू पेट्रोल. सेकेंड, द प्राइस डिफरेंस इज ओनली 2 लाख. द डीजल वर्जन इज 48 लाख एक्स शोरूम, पेट्रोल वर्जन इज 46 लाख एक्स शोरूम. एंड प्लस थर्ड इम्पॉर्टेंट पार्ट इज माइलेज. डीजल में आपको ये 20.3 का माइलेज AI क्लेम है, जबकि पेट्रोल में यही 17.3 क्लेम्ड है. सो इन तीन रीज़न की वजह से मैं हमेशा प्रेफर करूँगा एक डीजल पावरफुल इंजन, मोर इफिशेंट इंजन. सेकंड क्वेश्चन है सुमित व्यास जी का. सुमित व्यास जी पूछ रहे हैं, वो काफ़ी दिलचस्पी रखते हैं टू सी द कीज़ ऑफ दिस व्हीकल. सो यू नो, लेट मी टेल यू, इट्स वेरी लाइट वेटेड, इट्स ब्यूटिफुल. द कलर कॉम्बिनेशन, द पैलेट ऑफ द कलर्स इज एक्सट्रीमली गुड. इट्स वेरी लाइट वेट, इट्स वेरी ईजी टू ऑपरेट. यू नो, देर इज अ ओपन बटन, देर इज अ BMW लोगो हियर, एंड यू नो यू डोंट नीड टू यूज़ द कीज़. इट्स अ कीलेस एंट्री, सो इट्स अ ब्यूटिफुल की. और थर्ड क्वेश्चन नितिन शुक्ला ने पूछा है हमको. नितिन शुक्ला जानना चाहते हैं कि ये कम पावर तो नहीं है, क्योंकि 150 BHP है. बट लेट मी एक्सप्लेन यू, पावर कम है लेकिन इसके वजह से इसका एवरेज काफ़ी अच्छा है, और ये कहीं पे भी अंडर पावर महसूस नहीं होती. आप जब चलाओगे इसको तो काफ़ी लीनियर इसका मोशन है, काफ़ी काइनेटिक वे से ये चलती है, और इसमें कोई कहीं पे भी अंडर पावर नहीं लगता है. तो इट्स अ ग्रेट पैकेज एट 150 BHP. सो आई डेफिनेटली रिकमेंड इट. वन सेफ्टी टिप, प्लीज़ वेयर सीट बेल्ट्स वेन एवर यू आर स्टार्टिंग द कार. इट्स एब्सोल्युटली मैंडेटरी टू वेयर द सीट बेल्ट्स. प्लीज़ फॉलो द नॉर्म्स, ड्राइव सेफली. सो हमारा जो दूसरा सेगमेंट था, आई वॉन्टेड टू शो यू सम ऑफ द ब्यूटिफुल रोड्स इन पुणे wherein you can just enjoy your driving. So this is Koregaon Park. There are so many lanes in Koregaon Park. It's so beautiful, it's green, it's very well maintained. You can see it's fun to drive, less traffic, and you don't feel that it's a summer. You know, see the greenery around, enjoy the drive. You know, you can go at your peace, and these kind of roads really redefines driving. It gives you pleasure. आपको बहुत अच्छा लगता है कि आप एक सुकून से यहाँ पे बैठ के आप अपने लुफ्त उठा सकते हो अपने गाड़ी का. तो मुझे रोड्स काफ़ी अच्छे लगते हैं, स्पेशली सैटरडे संडे. काफ़ी बार मैं ड्राइव करने के लिए ये रोड का इस्तेमाल करता हूँ, और ये प्रीमियम गाड़ी के लिए काफ़ी पसंद आएगा आपको यहाँ पे चलाना. तो अभी हम ये रोड से आगे बढ़ रहे हैं, वी आर गोइंग टूवर्ड्स नोबेल हॉस्पिटल. बिकॉज जो हमारा पहला फूड जॉइंट है, जो काफ़ी रिकमेंडेड फूड जॉइंट है, वो है वेज दालचा. सो दालचा का हिस्ट्री बहुत पुराना है. तो दालचा जो है वो गोश्त के साथ ज़्यादा प्रेफर होता है, बट वी आर गोइंग टू हैव
a very famous veg dalcha. Previous to being a YouTuber, I was director of one of the company, and I used to travel a lot in terms of hiring students through campuses. So being a foodie, I used to always go and test different foods at different joints, being a hobby. And I shortlisted 25 specialty food joints. They are exceptional, you know, and I wanted you to taste that along with this journey of my BMW. So we'll enjoy the dalcha on the drive. सो फ्रेंड्स फाइनली हम पहुंच गए नोबेल हॉस्पिटल के पास. आप मर्सिडीज चलाओ, आप बीएमडब्ल्यू चलाओ, ऑडी चलाओ, खाना जो है वो इंडियंस को स्ट्रीट फूड ही पसंद आता है. ये जॉइंट काफ़ी दिन से, सालों से मैं यहाँ पे आ रहा हूँ. यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी भीड़ लगी हुई है. ये दालचा का, वेज दालचा का एक स्पेशल जॉइंट है जिनके ओनर है संतोष. स्वाद काफ़ी अच्छा है, हम चखेंगे आज. आप जब कभी भी हड़पसर में रहोगे, डू नॉट मिस दिस अपॉर्चुनिटी. यू विल मिस द बेस्ट दालचा Pune can ever deliver. So come, we'll have it. हम यहाँ पहुँच गए. ये है एवन दालचा, पूना का वन ऑफ द बेस्ट दालचा. और संतोष जी है यहाँ पे उनके ओनर. काफ़ी सालों से ये दालचा बना रहे, बहुत फेमस है. ये थोड़ी देर में ख़त्म हो जाता है. यहाँ पे काफ़ी लोग एंजॉय कर रहे हैं. मैडम कैसा आपको लग रहा है खाना? बहुत अच्छा. बहुत अच्छा है. आप आते हो बार बार यहाँ पे? तो मैं भी इनके तरह काफ़ी बार आता हूँ संतोष जी के यहाँ पे. बहुत स्वाद खाना है, बहुत रीजनेबल रेट में है. संतोष जी कितने साल से आप ये बना रहे हो? नौ साल से हमारा ये बिजनेस है. नौ साल से संतोष जी दालचा बना रहे. संतोष जी का और एक खासियत है कि वो इंग्लिश में बात करते हैं. सो संतोष जी कुछ इंग्लिश में सुनाइए हमको. Less food, less money, everything nice to make food. So that is my theme for the serve the people. That is my theme. My mother also telling, don't increase the money. That is enough for the 30 rupees. So जैसे कि आप देख रहे हो कितने passionate है वो दालचा बनाने के लिए. एक गांव से आए हैं. But after that also he maintained the taste and he can talk in English, which is a great thing. They are very satisfied people. आपने दालचा खाया है? कैसा लगा आपको दालचा? बहुत अच्छा है. सो दिस इज अ प्लेट, दिस इज अ वेज दालचा. आचार आपको मिलेगा, आपको प्याज मिलेगा. इट्स आउट ऑफ द वर्ल्ड. डू नॉट मिस दिस प्लेट. कॉस्ट यू ओनली 30 रुपीज, बट इट्स वेरी फुलफिलिंग. सो स्टे ट्यून एंड हैव दिस फूड. फ्रेंड्स अविनाश हैज़ आस्क्ड मी वन मोर क्वेश्चन. उन्होंने एक अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि आप थोड़ा म्यूजिक सिस्टम के बारे में बताइए BMW के. तो BMW X1 का जो नया म्यूजिक सिस्टम है वो हार्मन कार्डन का सिस्टम है. हार्मन इट्सेल्फ इज़ अ वेरी हाई एंड ब्रांड, और उसमें कार्डन सिस्टम जो रहता है वो टॉप मोस्ट है विद इन हार्मन. सो ऐसे 12 स्पीकर्स यहाँ पे लगे हुए हैं एंड म्यूजिक इज 9.5/10. द क्लैरिटी, द बज इज, एवरीथिंग इज जस्ट आउटस्टैंडिंग. यू आर जस्ट एंटरिंग इन टू मगरपट्टा सिटी. ये IT हब है, यहाँ पे काफ़ी सारी कंपनीज है, और एक टाउनशिप है जिसमें रोड्स काफ़ी ब्यूटीफुल. आप देख सकते हो एंट्रेंस मगरपट्टा सिटी का, ये मेन गेट है, और आप देखोगे कि काफ़ी सुंदर इसको बनाया गया है. यहाँ पे शूट्स होते हैं, नई गाड़ी जब भी लॉन्च होती है, तो इसके सुंदरता के कारण काफ़ी सारे ऑटो शूट्स लॉन्च यहाँ इस एरिया में होते हैं. आप देखोगे कितने अच्छे तरीके से गार्डन बनाए बीच में. ये रोड काफ़ी एंजॉय करता हूँ मैं जब भी मगरपट्टा सिटी में आता हूँ. बहुत ही अच्छे से इसको मेंटेन किया है, और ये रोड्स जो है, रोड और आपकी जर्नी का एक रिश्ता रहता है. देयर इज अ ग्रेट बॉन्डिंग, ग्रेट रिलेशनशिप बिटवीन योर कार एंड द रोड यू ड्राइव्स. सो आपकी कार भी खुश हो जाती है ऐसे रोड देख के, और बोलते हो कि चलो कहीं तो भी ट्रैफिक नहीं है, और यहाँ पे हम आराम से वी कैन क्रूज अराउंड, वी कैन फील द ग्रीनरी, वी कैन फील द ब्यूटिफिकेशन ऑफ दिस प्लेस. देयर इज अ मॉडर्न टच इन टर्म्स ऑफ बिल्डिंग्स, देयर इज स्टिल कॉन्टेम्पररी टच इन टर्म्स ऑफ गार्डन्स, एंड द होल कॉम्बिनेशन comes out to be a very naturally beautiful holiday Sunday, and this drive is just awesome. So chalo chalte hain hamare next joint Jai Ganesh mein, jahan pe hum luft uthayenge lassi aur chhas ka. To aaiye mere sath, come. To hum yahan pe BT Kode Road pe, aur ye hai Jai Ganesh center, jahan pe kafi achhi lassi aur chhas milta hai is dhoop mein. इस समर के मौसम में बॉडी हाइड्रेट होता है, तो उसको डिहाइड्रेट करने के लिए ये काफ़ी अच्छा यहाँ पे लस्सी, एक नंबर लस्सी यहाँ पे मिलता है, और छाछ भी जो है वो काफ़ी अच्छा है. तो आइए यहाँ पे मैं मिलाता हूँ
ये देखेंगे यहाँ पे लस्सी है, यहाँ पे छाछ है, ओके पर ग्लास वो देते हैं या फिर बल्क में भी देते हैं, तो हम थोड़ा इनसे बात करेंगे। आप कैसा था आपका अनुभव? बहुत अच्छा था, कैमरे की तरफ देख के अच्छा लगा आपको? ठीक है, सो 500 से 700 लोग यहाँ पे रोज आते हैं और 1000 लीटर का यहाँ पे डेली कन्वर्जन होता है, और यहाँ पे सिर्फ दोपहर में ही अवेलेबल है, शाम में ही अवेलेबल नहीं रहता है। तो अभी हम थोड़ा ब्रेक लेंगे और हम लुफ्त उठाएंगे लस्सी और छाछ का। देख रहे हैं ये है छाछ, जिसको ताक बोलते हैं मराठी में, और ये मीठा नहीं है, तो ये 20 रुपए का है, और अभी मैं इसको जस्ट इट्स डिलीशियस, बहुत ही अच्छा है और आपको काफ़ी मज़ा आएगा, डोंट मिस दिस। हम अभी आपको दिखाते हैं ये लस्सी है, मैंने जैसे बोला कि आई हैड बीन टू अमृतसर मेनी अ टाइम्स, बट अमृतसर के बाद वो लस्सी का स्वाद मुझे कहीं पे भी नहीं है, बट व्हेन आई एक्सप्लोर दिस प्लेस, ये लस्सी जो है इतनी लजीज है, इतनी अमेजिंग है कि यू ऑलवेज फील दैट कमिंग बैक ऑल टाइम एंड अगेन एंड हैविंग दिस लस्सी एस्पेशली ड्यूरिंग द आफ्टरनून टाइम। तो आपको ये काफ़ी मज़ा आएगा। ये हाफ लस्सी आपको मिलती है 20 रुपए में और पूरी लस्सी मिलती है आपको 30 रुपीज़ में, बट इट्स वर्थ टेस्टिंग इट। डू नॉट मिस दिस अपॉर्चुनिटी एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल मोटर मैक्स। सो हाई फ्रेंड्स, आई एम एट द बैक सीट ऑफ BMW X1। नेवर वॉन्टेड टू कम बैक बिकॉज आई एन्जॉय ड्राइविंग सो मच। हैविंग सेड सो, इट्स अ नाइस प्लेस टू बी इन बिकॉज यू कैन फील द एंटायर कार फ्रॉम द सीट हियर। इट्स प्लश इंटीरियर, there's plenty of leg room, there's plenty of knee room, as well as it's a huge massive sunroof. So the first question is from Sanjay Sharma. He's asking, can you give feedback on GLA and which one to go, X1 or GLA? Ideally it's a personal choice, but jitna maine analysis kiya hai, iski lambai almost 42 mm zyada hai, ye tall hai almost 34 mm se, aur width mein bhi thodi si halki si ye विथ में ज़्यादा है, इसलिए ओवरऑल डायमेंशन वाइज दिस लुक्स बिट बिगर देन GLA। इसका जो ओवरऑल स्टाइलिंग है, जो इंटीरियर है, जो फील गुड फैक्टर है, वो काफ़ी बेटर है। चलाने में भी काफ़ी स्मूथ है, लगती नहीं कि डीजल इंजन है। इसके जो लाइंस है यहाँ पे देखोगे आप, वो काफ़ी अप्रोप्रिएट है, जहाँ के GLA में काफ़ी ऊपर है तो थोड़ा कैस्ट्रोफोबिक फील होता है। ओवरऑल माई चॉइस वुड बी X1 देन GLA। बहरहाल मिस्टर अश्विन कुमार ने पूछा है कि एयरबैग्स कितने हैं। 7 एयरबैग्स है, काफ़ी सफिशिएंट है। उन्होंने म्यूज़िक सिस्टम के बारे में भी पूछा है, जो मैंने ऑलरेडी कवर किया, हार्मन कार्डन का सिस्टम है, 12 स्पीकर है, काफ़ी अच्छा सिस्टम है। वेंटिलेटेड सीट है या नहीं, विक्रांत प्रवीण का क्वेश्चन है, तो अनफॉर्चुनेटली वेंटिलेटेड सीट्स नहीं है। कुछ थोड़े चैलेंजेस है ये गाड़ी में, जो जिसके बारे में मैं बात करना चाहता हूँ। AC थोड़ा पावरफुल हो सकता था। 360 डिग्री कैमरा अवेलेबल नहीं है, वेंटिलेटेड सीट नहीं है, और ये सब थोड़ी शॉर्टकमिंग्स है BMW की। तो आशा करता हूँ कि आपके सब क्वेश्चंस का जवाब यहाँ पे आपको मिल गया होगा। सो दोस्तों, ये है पूना की खूबसूरत बात। पूना में अभी इतनी गर्मी थी, ऑलमोस्ट 38 डिग्री टेम्परेचर था, एंड सडनली ये बारिश शुरू हुई, मौसम काफ़ी सुहाना हो गया है, और इस बीच हम चल रहे हैं, हमारा जर्नी आगे बढ़ा रहे। इस बीच कुछ क्वेश्चन भी मुझे वापस आए, तो एक क्वेश्चन दीपक कुमार से आया है कि इसका ग्राउंड क्लियरेंस क्या है। तो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है 183 mm, जो कि काफ़ी सफिशिएंट है एक SUV के हिसाब से, बिकॉज ग्राउंड क्लियरेंस अगर बहुत ज़्यादा हो तो उसका इट इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द माइलेज। तो ये काफ़ी मॉडरेट और काफ़ी बैलेंस्ड इसको मैं बोलूँगा। अश्विनी कुमार ने मुझे एक क्वेश्चन पूछा है कि हाउ मच टाइम इट टुक फॉर मी टू टेक द डिलीवरी ऑफ दिस व्हीकल, वॉट वॉज द वेटिंग टाइम। सो मुझे ऑलमोस्ट 1 month वेटिंग टाइम था, बट आई वॉज वेरी फॉर्चुनेट बिकॉज आई हैव बुक्ड इट वेल इन एडवांस एंड आई गॉट दिस कार इन द फर्स्ट अलॉटमेंट। सो इससे मैं काफ़ी खुश हूँ। मियाँ मी का क्वेश्चन है कि पेट्रोल वर्जन में भी M Sport है अवेलेबल, तो इसका जवाब नहीं है। सिर्फ 2 वेरियंट में BMW X1 आता है। फर्स्ट वेरियंट इज़ अ टॉप वेरियंट, M Sport वेरियंट, विच इज़ अ डीजल वर्जन, और जो पेट्रोल वर्जन है वो M Sport वर्जन नहीं है, और दोनों के इसमें 2 lakh का एक शोरूम में डिफरेंस है। एक लास्ट और एक क्वेश्चन आया है अबाउट द ओवरऑल ड्राइवेबिलिटी ऑफ दिस व्हीकल, एंड आई मस्ट से इट्स इंटिमिडेटिंग, इट्स अमेजिंग। आपको बहुत अच्छा फील होता है, यू फील लाइक यू आर ड्राइविंग अ प्रीमियम कार,
टच एंड फील, फिट एंड फिनिश इज एक्सीडिंगली गुड। और ये लास्ट सेशन में जो हम रोड का बात कर रहे थे, दिस इज़ वन ऑफ माई फेवरेट एरिया, पुणे कैंप एरिया। आप देखोगे अगेन द सेम ब्यूटी विच वी लेफ्ट एट कोरेगांव पार्क एंड मगरपट्टा सिटी हैज़ कंटिन्यूड इन द कैंप एरिया। ये इसलिए भी खूबसूरत है बिकॉज दिस बिलोंग्स टू द मिलिट्री एरिया एंड इट हैज़ अ रिस्ट्रिक्टेड एंट्री, सो यू कैंट कमर्शलाइज दिस प्लेस। सो फ्रॉम ईयर्स ऑन ईयर्स यू नो दिस लुक्स एग्जैक्टली द वे इट इज, एंड वेल दैट इट हैज़ बीन लुक्ड आफ्टर बाय आर्मी एंड मिलिट्री ऑफ इंडिया, सो दैट यू नो द ब्यूटिफिकेशन पार्ट हैज़ बीन वेरी वेल मेंटेन्ड। ये जो रोड आप सामने देख रहे हो, मुझे बहुत पसंद है ये रोड, क्योंकि ऐसे ही रहता है ये कितने सालों से मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, ये गाड़ी और ये रोड का रिश्ता बरकरार रहा है। मुझे बहुत मज़ा आता है, आई फील वेरी होमली व्हेन आई ड्राइव ऑन दिस रोड। और इसी से हम आज का कंक्लूजन भी करते हैं। So hope guys you are enjoying the food trip, the road trip and the overall fit and finish of this car. So please do like and subscribe to my channel. Again I am requesting you, darkhwast hai, please subscribe kijiye. Aise bahut sare interesting video hum aap sab ke liye leke aane wale hai. Main aapka host Mahesh Gosavi, binti, namaste, sat sri akal, salam aur aap subscribe kijiye. Thank you.